two origin stories in one script. So for those who know the comic books and the mythology of the comics of Shazam, knows that Shazam is connected to Black Adam. Black Adam is an anti-hero or villain who I cannot wait to play. I've been developing this and it's been with me in my DNA for over 10 years now. We should start shooting that in about a year. I'm very excited about that. But anyway, the challenges were, as you guys can imagine, you're trying to tell two very big origin stories in the world of comic books of this DC universe, two very important characters trying to tell their both their origin stories in one script. I didn't think it was working. Finally, I called up Warner Brothers, Toby Emmerich, my good buddy who runs Warner Brothers, and I said, "Brother, we have to split these stories and make two different movies." He said, "You know what? It is a great idea, and let's do it." So we rolled the dice, and because you never know with these things, you know, and I did feel in my gut that out of respect to both origin stories, and those who know the mythology and the backstories of Shazam and Black Adam know that they are vastly different backstories. So again, we rolled the dice, here we are, and it's a big success, and I couldn't be happier for our stars, Zach, Levi, and the Shazam filmmakers, and Warner Brothers, and most importantly, you guys out there watching the movie and loving the movie. So thank you guys. If you haven't seen Shazam, go out, check it out. You're gonna love it. It is a big fun, very well crafted, very well done family movie that at its core has this right here. Not my sternum or my pecs, but it has great heart, and heart is our anchor. And can't wait for you guys to see it. I can't wait to play Black Adam. Because they're all getting their ass kicked when I play Black Adam. That day of reckoning is coming for everyone. Anyway, guys, thank you again. And Zach, our star, congratulations, buddy. You did it. Very happy, very proud. And everybody around the world, thank you again. And enjoy Shazam. But people are like ready to see this movie. They're buying the tickets. It's nuts. I mean, how does that feel to know that they love this film so much? It's great, but I'm dead. So I can't answer any questions about that. Oh, okay. So you don't want to give us a spoiler or anything like that? I'm dead. What about Black Panther 2? Anything? I'm dead. No, we're not ready for you to be dead, Chadwick. But I am. I'm dead. What character would you want to explore from the comics who have not been introduced yet? I'm really excited that Marvel has the Fantastic Four and the X-Men, and I'd love to work with those characters at some point. You know, those were also very important characters to me growing up. The Thing was one of my favorite characters, Wolverine. So It'll be interesting to see where they go. हेलो गाइस, वेलकम टू दिस मंडे न्यूज़। तो गाइस, आज हम बात करेंगे एवेंजर एंड गेम से रिलेटेड काफी कमाल के अपडेट के बारे में, बात करेंगे डीसी की अपकमिंग मूवीज के बारे में, डिज्नी प्लस की टीवी सीरीज के बारे में, बात करेंगे मार्वल की अपकमिंग मूवीज के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दिस वीडियो। तो सबसे पहले काफी कमाल का अपडेट है एवेंजर एंड गेम के डायरेक्टर से रिलेटिव। तो एवेंजर एंड गेम के डायरेक्टर इंडिया में आए थे और उन्होंने एक चीज काफी क्लियर ही कर दी कि वो एक्समैन और फैंटास्टिक फोर के ऊपर काम करेंगे, जैसे कि आपने स्टार्टिंग में वीडियो में देखा होगा। तो इसमें काफी समय लगने वाला है, जो कि मैं आपको अपडेट दूंगा। शज़ाम मूवी को फाइनली सिनेमा स्कोर ए मिला है, तो ये काफ़ी अच्छी मूवी है। अगर आपने नहीं देखी है तो जाके देखिए। उसके बाद शज़ाम 2 कंफर्म हो चुकी है, उसमें उनके डायरेक्टर और प्रोड्यूसर दोबारा से रिटर्न हो रहे हैं, जो कि पहले पार्ट में थे, तो यही आपको सेकंड पार्ट में देखने को मिलेंगे। एवेंजर एंड गेम का अभी हाल ही में जिमी का लाइव शो हुआ था, जिसको मैंने अपडेट पहले ही दे चुका था आपको। उसी के साथ कप होल्डर लॉन्च हुआ एवेंजर एंड गेम के, जिसमें कि थैनोस और हल्क का क्लियरली लुक नज़र आ रहा है, बट अभी तक हल्क का ऑफिशियली लुक नज़र नहीं आया है। उसके बाद बर्ड्स ऑफ पेरी का फाइनली ऑफिशियल लुक नज़र आया, एक और नया डिफरेंट। इसमें कॉस्ट्यूम दिन पे दिन चेंज होते आ रहे हैं, जैसे जैसे BX फोटो मिलते जा रहे हैं। सुसाइड स्क्वाड 2 से रिलेटेड एक कॉमिक बुक अपलोड करी जेम्स गन ने, जो कि उन्होंने डाला कि मैं इसके ऊपर ही पिक्चर बनाऊंगा, पॉसिबिलिटी। रॉकेट का एक ऑफिशियली एक छोटा सा प्रोमो लॉन्च हुआ, जो कि काफ़ी कमाल का लग रहा है, और उनका कॉमिक बुक का कॉस्ट्यूम भी काफ़ी अच्छा लग रहा है।
उसके बाद यानी मॉर्बियस का एक बिहाइंड द सीन जिसमें कि उनके होठों पे खून लग रहा है, तो यानी कि कोई और अच्छा एक्शन सीन हुआ है भी रिसेंट शूट में। देन एवेंजर एंड गेम के बाद 5 साल तक हमें फैंटास्टिक फोर या एक्समैन कैरेक्टर देखने को नहीं मिलेंगे, कन्फर्म कर दें केविन फाइगी। क्वांटानियम सूट है वो एक ट्रांसफॉर्मिंग सूट है, यानी कि जैसे कि उसका ब्लेडिंग एज आर्मर आयरन मैन का, तो इसी तरीके से क्वांटानियम सूट काम करेगा। अभी हाल ही में प्रोमो लॉन्च हुआ है जिसमें कि कैप्टन मार्वल आयरन मैन एक साथ उड़ते नजर आए हैं, काफी कमाल का प्रोमो है। उसके बाद जेम्स जो कि एक्समैन में साइक्लोस का रोल प्ले करते थे, वो इन फ्यूचर एक्समैन या फिर अदर सीरीज में काम करेंगे एमसीयू में। उसके साथ ओटी फाइनली कंफर्म हो चुके हैं जो कि ब्लैक विडो में कास्ट है, तो बहुत अच्छी बात है कि वो जल्दी से इस मूवी में अपोजिट रोल करने वाले हैं। उसके बाद डेविड जॉनसन ने कंफर्म कर दिया ब्लैक एडम नेक्स्ट ईयर से स्टार्ट हो जाएगी, जैसा कि आपने वीडियो की स्टार्टिंग में देखा। उसी के साथ काफी कमाल का अपडेट ब्लैक पैंथर 2 से, तो उनसे क्वेश्चन पूछा गया जैसा कि आपने स्टार्टिंग में देख लिया होगा, और उन्होंने कितना फनी जवाब दिया मार्वल फैंस को क्योंकि वो स्पॉइलर नहीं देना चाहते थे। तो फाइनली हॉकआई की पहली टीवी सीरीज डेवलपमेंट में तैयार होने को है डिज्नी प्लस पर, तो ये सबसे पहली टीवी सीरीज होगी। अभी लंदन में जो अभी हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी जो कि इवेंट काफी कमाल का गया था, ये है उसका एक बिहाइंड द सीन इमेज। तो कैसा लगा अपडेट, कैसा लगा वीडियो? अगर आप ये वीडियो YouTube पे देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पे देख रहे हो पेज को लाइक करें। रियली में आपको ये वीडियो पसंद आता तो प्लीज लाइक और शेयर करो। जो बंदे इस वीडियो को नहीं देख रहे हो या तो उस पे आयरन मैन के हाथ मारो या पैर मारो, पर और कुछ मत मानना। बाय बाय, जा रहा हूं।